Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नु अपडेट आसूची आउ एक लघुचाप ओडिशा पर प्रभाव पड़ो कि कौन रही पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज आसूची आउ एक लघुचाप देशरू मौसुमी वायु प्रत्याहार पर अक्टोबर 24 रे बंगोपसागर में प्रथम लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही है। एने आज भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी पक्षर सूचना दी जाएगी। लघुचापटी सृष्टि होगा उत्तर पश्चिम दिगरे महिपारे तेज बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र जातीय पाणीपाग संस्थार पूर्वानुमान अनुଯାयी मॉडल दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और संलग्न अंडमान सागर में एक लघुचाप क्षेत्र विकास को सूचित करुछे तेबे जहाँ अधिक तीव्र हो पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर तेबे आसंता सप्ताह बंगोपसागर साइक्लो जेनेसिस जहाँकि अवपात एक अनुकूल परिवेश रही पाणीपाग विभाग पक्षर कहुई बांग्लादेश आड़ को मुहांवा संभावना एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते आगामी दिन में यार तीव्रता और दिग विषय अधिक जमापड़ आमे पाणीपाग स्थिति उपर तीक्ष्ण नजर रखिछु। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार यह लघुचाप पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर आशंका यह देशर उपकूल अतिक्रम कर बांग्लादेश आड़ को मुहांब कि नहीं ताहा आगक जमापड़ तेज देशरू मौसुमी वायु प्रत्याहार अन्यपटे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु गतकाली दिन समग्र देशरू प्रत्याहार होता पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। देशर मौसुमी वायु अपसारी जाइथा बेले वर्तमान तापमात्रा स्वाभाविक रही पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तेबे 17 अर्थात आज आसंता 23 अक्टोबर मध्य राति एवं दिन तापमात्रा स्वाभाविक रहिबो। 24 रु 30 अक्टोबर पर्यंत रातिर तापमात्रा स्वाभाविक अधिक रही आशा कर किंतु एही समय मध्य दिन तापमात्रा स्वाभाविक रहिबो। तेबे पाणीपागर सूचना अनुसार दीपावली पर लघुचाप प्रबल वर्षार संभावना दक्षिण पूर्व बंगोपसागर आसंता 24 तारिख बेलू आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। पाणीपाग विभाग यहां तीक्ष्ण नजर करुछि एवं आगामी दिन में अधिक सूचना प्रदान करियो बोली कहिछि विभाग जहाँकि लघुचाप केते भयंकर हेबो केउं जिले में वर्षा कराइबो सबकिछिर डिटेल्स इनफर्मेशन आपण माने आगामी वीडियो रे पाई परिबे। से पर्यंत आम चैनल सहित जोड़ी रुहतु। मो रहिली नमस्कार, जय जगन्नाथ।